डकार के बार बार आने का क्या संकेत है? डकार के या अपवर्ड विंड के या उदान वायु के बार बार आने के संकेत, जैसे किसी को डकार बहुत आते हैं, घंटों घंटों तक आते हैं, निकलते रहते हैं। डकार का मतलब विंड विदाउट स्मेल, ये अपच नहीं है, ये खाना जल्दी पच गया और उसके बाद स्टमक में जो विंड बन रही है वो है। तो बार बार आने का संकेत का अर्थ है कि आपके स्टमक में जो विंड प्रोड्यूस हो रही है वो बहुत एक्सेस बन रही है। एक्सेस बनने का तात्पर्य ये है कि वो ज़्यादा बन रही है या आपका स्टमक उस विंड को ज़्यादा बना रहा है। एसिडिटी नहीं प्रोड्यूस कर रहा है, अम्ल नहीं प्रोड्यूस कर रहा है, विंड ज़्यादा बना रहा है, गैस ज़्यादा बना रहा है, तभी वो डकार के फॉर्म में आता है। आने का संकेत मूलतः जब ये डकार बनता है, जब ये वायु ज़्यादा एक्सेसिवली बनती है, तो सबसे पहले स्टमक को प्रेशर देती है, आमाशय को, वो थैली को। उसके बाद डायाफ्राम पे खिंचाव, डायाफ्राम के बाद चेस्ट पे, फिर फूड पाइप पे। यदि मस्तिष्क में कॉमन सेंस है, यदि बॉडी माइंड मस्तिष्क जो भी कह लो उसमें कॉमन सेंस मौजूद है, तो उस प्रेशर को जो बिल्डअप हो चुका है वायु के द्वारा, उसको निकालने के लिए वो डकार की तरह ऐसी कुछ क्रियाएं करता है, गले पे प्रेशर डाल के, पेट में डाल के, छाती में, कि वो डकार की तरह निकालता है। बहुत सारे लोग की कॉमन सेंस इतनी नहीं होती कि वो निकाल नहीं पाते। जो निकाल नहीं पाते उनके और संकेत बड़े हैवी होते हैं, बहुत खराब होते हैं। क्योंकि फूड पाइप के थ्रू वो नहीं निकल पा रहा है, तो हमारे माथे पर, हमारा टेम्पल बोथ साइड, हमारा आँख, आईब्रो, हमारा सिर का पिछला हिस्सा, ये सब भारी होने लगता है और हमारी थिंकिंग ब्लॉक होने लगती है। यहाँ तक कि इस उदान वायु से थिंकिंग बढ़ती नहीं है, ऐसा लगता है कि थिंकिंग जाम हो गई, रुक गई है। ये सब संकेत हैं हमारे उदान वायु के ऊपर वायु के बढ़ने के। इस संकेत से ये नजर आता है कि हमारे डायाफ्राम पे बहुत एक्सेस प्रेशर आ गया। इसीलिए लोगों को बहुत डर और कंफ्यूजन होता है। उन्हें ऐसा लगता है कि उनको हृदय की समस्या हो गई, उनको ऐसा लगता है कि उनकी थिंकिंग खत्म हो गई है, उनको ऐसा लगता है कि उनका माइग्रेन हो गया है, जबकि माइग्रेन होता नहीं। माइग्रेन जैसी कोई समस्या नहीं होती। तो अगर वैज्ञानिक रूप से हम देखें तो ये केवल गैस्ट्रिक, जिसको हम अपवर्ड गैस्ट्रिक कहते हैं, उसकी समस्या है। अपवर्ड गैस्ट्रिक को यदि हम कंट्रोल कर लें तो ठीक हो जाएगा। अब इसके कंट्रोल करने के तरीके समझ लें। इसका, यदि ये अपवर्ड विंड है और अपच के कारण नहीं है और ये स्मेल लेस विंड है, गंध रहित हवा है जो निकल रही है, तो इसे मेडिसिन के थ्रू कदापि ठीक नहीं कर सकते। वो इसलिए क्योंकि ये खाली पेट में भी विंड प्रोड्यूस हो रही है, उसकी आदत है। तो पहले ये समझना पड़ेगा कि क्या दवाइयों से, क्या हर्ब से,
क्या भोजन से ये ठीक हो सकता है या नहीं। तो सिंपल टेक्निक मेडिसिन से बिल्कुल नहीं हो सकता। यद्यपि कुछ ऐसी मेडिसिन दी जाती हैं जिससे स्टमक के टेंशन को न्यूट्रलाइज कर दिया जाता है। उस टेंशन को न्यूट्रलाइज करके, उस एरिया को न्यूट्रलाइज करके डकार को कुछ दिनों तक, कुछ महीनों तक नियंत्रित किया जा सकता है, किंतु ये परमानेंट नहीं। दूसरा, जो हमारा भोजन का तरीका है, मान लो भोजन के तरीके में बहुत दोष है, तीखे मसालेदार बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम खा रहे हैं, ओवर ईटिंग कर रहे हैं, यदि उसको नियंत्रित करते हैं तो डेफिनेटली ये नियंत्रित हो जाएगा, इस पर कंट्रोल आ जाएगा, पर क्योर नहीं होगा। क्यों? क्योंकि भोजन से रिलेटेड वो समस्या ही नहीं है। यदि थोड़ा हल्का भोजन कर लो, जैसे खिचड़ी खा लो, रोटी सब्जी हल्का अच्छी तरह से खा लो, आधा पेट भोजन कर लो, निश्चित तौर पर उसमें कमी आएगी। किंतु ध्यान दो, वो डकार खत्म नहीं होगी, वायु का निर्माण खत्म नहीं होगा। इसके लिए सबसे अच्छा तरीका एक ही है, वो है अपने उस स्टमक के एरिया की मसल पर जो हमने टेंशन दे रखा है उसको ढीला कर दो। क्योंकि आपने टेंशन दे रखा है तो चाहे आप अच्छा खाना खाओ या थोड़ा इधर उधर खाना खाओ, ओवर ईटिंग में तो भाई अलाउड ही नहीं, उससे मतलब नहीं है। यदि आप अच्छा खाना खाने के बाद भी टेंशन दिए रखोगे तो अच्छे खाने से क्या मतलब है, वो और जल्दी डाइजेस्ट हो जाएगा अच्छा खाना, और फिर आपको और डकार आएगी। इवन थोड़ा ऐसा फूड खाओ जो बहुत देर में पचे, तो उससे आपको डकार कम आएगी। लेकिन ऐसा खिचड़ी वाला फूड खाओ जो बहुत आधा एक घंटे में डाइजेस्ट हो जा रहा है, तो उससे तो और डकार आएगी। तो मेरा कहने का मतलब है कि आप जहां पर टेंशन दिए हो उस टेंशन को न्यूट्रलाइज करो। यदि उसे न्यूट्रलाइज कर दिया तो समस्या का समाधान हो जाएगा।